ये सब मौजूद हैं बस्ती डावरा में, जो कि यहाँ पे नज़दीक है हवेली नसीर खां की। ये दिखा रहे हैं हम डावरा डावरा बस्ती। यहाँ पे पानी आ गया सारा। ये लोग तो बैठे नहीं हाली आओ बल तो पानी आ निकल आओ। ये तो तमाशा देखने बैठे बल। ओला कर इतना कहना है ऊपर दरिया गुजरता है। ये तो उन काट दी वाली बना दे लाना में मैं लाना ना लाना में वो बंदे उठा कर ला है हवेली नसीर खां को बंदे बैठे हैं खट्टू बिछाई बैठे हैं। और मैं यार एक क्या रोला मेरी मैं कहीं था खत्म है खान ये फायदा क्या नहीं था। ये जूस भी होना ये जन मक्खिया है मक्खिया ये साफ सुथरी जाओ ना तब ना अच्छा ये केरी बस्ती से लीजिए खैरपुर खैरपुर डा को कहने मल्ले के कौन है मल्लक बैठे न वे चौथे बैठे रहूं जे में समझ ये पूरी बस्ती से फसल आई थे जी फसल आई थे फसल आई जी घर नहीं पहले क्यों नहीं निकले पानी आ जाए अचानक तू जा दिए पूरा काला है पानी पर सुबह जा दिए वो बंदा है काला है पानी रात है पानी दे वो रात पानी तक चढ़ी है ऐसे नजर कहने था मेरे को हाँ क्यों कहने ना नजर हम दे थोड़ा एक्सीडेंट किया थे आखिर तेरी साइड ओह अल्लाह खैर तू ही बस्ती रहने रहूं जाती ना मैं इधर आने ई पासे यही पास इधर तो पानी क्या नहीं ना को सारे उठे वो बुढ़े बैठे सारे ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਠ जा बैर न कटवा ओ हेलो उठे ओठे कोम अच्छा अच्छा उठे जा मैं आगे उठा था बेटे यार ऐसा कुछ क्या पता तू क्या आता बेटे मेरी जान कोई नहीं सुनता ना कौन सोने और कुछ पहले तो पानी से पहले निकला वाला तो पता के हर बंदा डूबे पे जितना देखो डूबे पे लोग कहते कौन हैं आप मेरी एक बात का जवाब दे सकते हैं हाँ जी आपने कभी हवा को आते हुए देखा है नहीं बिजली को आते हुए देखा है नहीं देखा तो हमें कैसे पता कि आज बारिश क्या कंट्रोल थी वैसे दोस्तों यहाँ पे बड़े हालात ख़राब हैं जी गंभीर हालात हैं सारे परेशान हैं आवाम बड़ी परेशान है एक तो बारिशें हैं दूसरा सैलाब और तबाह हो गया सराकी बेल्ट जो है ना जनूबी पंजाब के एरिया सारा तबाहशुदा है। इस वक्त परेशानी की हालत में आलम है। चलते आगे आगे फिर आपको दिखाएंगे आगे की सूरत हाल। ये लोग जानवर लेके अपने जा रहे हैं इधर उधर बाहर, ये इधर उधर भगा के लेके जा रहे हैं।
ये बांध बांध रहे जी, लगे पड़े हैं आवाम सारे, बांध टूट ना जाए। ये पानी साथ ही खड़ा है ना, इस वजह से लगे पड़े लोग बांध को बांधने के लिए। हर बंदा ये लगा पड़ा है जी। दोस्तों देख यहाँ पे हालात इतने ख़राब हो चुके हैं। सारे साइड में पानी पानी है। सैलाब सतलुज ने इस दफ़ा जो तबाही की है, ये देखिए पानी बन पड़ा है जी। वो लोग पता नहीं किधर चले गए हैं। वो बात है जो है इस वक्त आवाम को ज़रूरत है, उनकी ज़रूरत है, उनकी आवाम परेशानी के आलम है, मतलब परेशान है इस वक्त। सैलाब ने जब गिरा हुआ ना परेशानी गुजारा नहीं होता। गरीब लोग होते हैं, हर परेशानी की आलमत ये देखे पानी पानी जाते हैं। रोड हर जगह ये सारा में पानी कहीं से आ ना जाता। ये कवर कर रहे हैं सारा एरिया, इस तरह ये कवर कर रहे हैं। कुछ सूखे लेके खड़ा है यहाँ पे, ये देखिए ये सारे बंदे कहते हैं जी हम जब हिजरत करके आए थे, पाकिस्तान बना था, उस बाद की पोजीशन पे आ गए हैं। कहते हैं हम उस पोजीशन पे आ गए हैं। यकीन माने या ना माने, मैंने ये देख के मुझे दुख हुआ है कि परेशान माने में रखा हुआ है। इसके बारे में क्या होगा, लेकिन बहुत कुछ तबाह हो चुका है। जो सोची भी नहीं जा सकती, कभी सोचा भी नहीं था कि साथ बार बार जो हमारे बुजुर्ग हैं वो कहते हैं कि उनको उसके बाद ये बुजुर्गों से 1988 में पानी आया था, उसके बाद पानी नहीं है, लेकिन पानी अब आया है, लेकिन उससे ज़्यादा है शिद्दत जो उसकी है पानी बहुत ज़्यादा पानी जमा ज़्यादा लोग परेशान भी हैं।